How are you all? I hope you all are taking good care of yourself, staying fit and healthy and inside your homes. So today children, I thought many children said ki they want to learn still life. So I have selected one still life which is still life also and it can be used in nature also. Many a times in ICSC board, right, along with still life, they give some fruits, onion, half cut tomato or something like that. So along with that, we can practice this also. So this is nature, but when we keep it nicely for drawing, it can be a still life. They'll put something like canvas or a jug and a in a plate a full apple and a half cut apple. So it's better we should practice that also. So come on, let's see usko banane ke liye hame kin kin cheezon ki zarurat hogi. Let's go. So friends, this is our still life. We'll be drawing this tomato and onions in a plate. Then we'll require 2 bowls of water as usual, brushes, pencil and all the other material like eraser and all, and a nice cartridge paper notebook. I have kept it there. So friends, here are my brushes, number 11 10 8 6 4 and 0. So friends, observe the still life properly. Here we have to draw this white plate with 2 onions and a half cut tomato. And after drawing, we have to be very careful about the lights. See that shine is there on tomato as well as on onion. So, so friends, let's start. फ्रेंड्स, अब हम इस पे ड्राइंग स्टार्ट कर रहे हैं. हमें ये प्लेट पूरी गोल दिख रही है क्योंकि हमारे आई लेवल से नीचे है और सामने है. वैसे तो कभी भी वाटर कलर्स यूज करने के लिए बहुत हल्की ड्राइंग करते हैं, बट आपको दिखाई नहीं देगा कैमरे में, इसलिए मैंने थोड़ा सा डार्क बनाया है. इसके अंदर एक और हल्की सी लाइन है जिसके अंदर हमारा ऑब्जेक्ट रखा है. कलर लगाने से पहले हमको ये लाइंस मिटानी होंगी. ये जस्ट प्लेसिंग के लिए मैंने करी है. जितना हो सके कम इरेजर लगाएं. अब हम सबसे पहले प्लेसिंग करेंगे आधे कटे हुए इस टमेटो की जो बिल्कुल मेरे सामने रखा है. अनियन ऐसे रखा है इधर. पहले आप रफ ब्लॉकिंग कर लें. अच्छा, बनाते बनाते एक चीज मैं और बताती जाऊं आपको. अगर ये चीजें नेचर ड्राइंग में आती हैं, तब तो आपको इसे कलर करना जरूरी हो जाता है. पर अगर यही चीज स्टिल लाइफ में आती है एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में, तो आप इसको शेडिंग भी कर सकते हैं. पेंसिल शेडिंग वाले वीडियोस मैं बहुत जल्दी डालने वाली हूं स्टिल लाइफ के.
बेसिकली तो मैंने 9th-10th को ध्यान में रखते हुए अपने वीडियोस बनाए हैं, कुछ छोटे बच्चों के लिए भी बना रही हूँ, क्लास 5-6 के लिए भी बना रही हूँ. एंड सी हियर द अदर अनियन, दिस वन इज बिगर और ये हमारा टमाटो के बाहर तक जा रहा है, टमाटो से बाहर है ऐसे, और इधर भी इससे टच हो रहा है इसका. और प्लेट के इसका टॉप जो है बाहर निकलता हुआ सा है ऐसे. बहुत ज्यादा डिटेल स्केचिंग की जरूरत नहीं है, वंस यू प्लेस्ड इट दैट्स डन. यू हैव टू फोकस ऑन द कलरिंग मोर. सो फ्रेंड्स, आई एम रेडी विद माय पैलेट. यू ऑल्सो टेक आउट द सेम कलर्स इन योर पैलेट. सी, for onion I'll be using Scarlet Lake and little bit of yellow ochre for that raw, that dry part, and then I'll take crimson and a little bit of cobalt for the shades over there. And for tomato I'll take Scarlet Lake, lemon yellow, a tinge of sap green, and for the seeds I have used this gamboge hue, and for the depths I have used little bit of Prussian blue and burnt sienna, and somewhere I have used Prussian blue and crimson red. So I'll be guiding you as and when it will be required. I'll keep on telling you. Okay friends, so let's start. I have taken my 11 number brush and I'm starting with a tinge, a shade on the plate, right? Some watery effect on the plate. A quick effects. In watercolor you have to work really fast. Since it's white and the shades and lights are there, I'm doing it in white light, so the shades will be little bluish gray, right? Now here I'll be giving depths later on. So this is fixed ki in this I have to work. Right, this is the first like starting. Shagun ho gaya. Chaliye ab start karte hain is wale onion se. Sabse pehle hum ek wash denge isme Scarlet Lake and Scarlet Lake and Yellow Ochre का, जो हमें सूखा हुआ दिखाना है. इसमें Yellow Ochre की अधिकता दिखाएंगे. And Scarlet Lake कम. Always keep your rag in your hand so that the colors which you have to pick up, lift up, should be there. Around this I'll put scarlet and crimson. These are red onions. See the brush stroke when we are doing something round. जब भी हम कोई राउंड शेप करते हैं तो उसमें हमारे ब्रश का स्ट्रोक भी राउंड में आना चाहिए.
तभी उसकी गोलाई पता चलती है, तभी उसमें 3D इफेक्ट आता है। ये हमने बेस कोट लगा लिया है। कुछ पार्ट्स मैंने आप देख रहे होंगे व्हाइट छोड़े हैं, वो हाईलाइट का काम करेंगे। ओके फ्रेंड्स, एक बार में एक ही पानी का प्रयोग करेंगे। डिफरेंट कलर के लिए हम डिफरेंट वाटर्स रखते हैं, डिफरेंट बोल्स रखते हैं, सो दैट इट डज नॉट स्पॉइल। अब हम दूसरे भी अनियन का फटाफट बेस लगा लेते हैं। ये थोड़ा सा सूखा ऊपर का लेयर है इनका, एक ऐसे करके आ रहा है इसमें कुछ छिलका, थोड़ा सा से ट्राइंगल शेप में मुड़ा हुआ है और अंदर से थोड़ा पर्पल टिंज आ रहा है छिलका, क्योंकि उतरा हुआ है इसलिए प्याज का पर्पल टिंज दिख रहा है। ये देखिए आप, ये सब फ्रेंड्स हम केवल बेस कोट कर रहे हैं अभी। अभी आप कहेंगे ये क्या बन रहा है, अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, बट फ्रेंड्स जब ये कंप्लीट हो जाएगा तब आपको अच्छा लगेगा। अब इस तरफ वाला जो अनियन है वो वर्क करने के लिए तैयार है। अब हम अपना थोड़ा सा ब्रश, थोड़ा डिफरेंट, फ्रेंड्स अब हम इस पहले वाले अनियन के ऊपर थोड़ा सा वर्क करेंगे। राउंड में चलाना है, मैं बार बार बता रही हूं आपको, इस चीज का ध्यान रखेंगे। ये तो खैर इसका फाइनल आउटकम तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितने अच्छे से बनाना आता है। आपकी अगर प्रैक्टिस होगी तो आप सब कर लेंगे, और अगर आपकी प्रैक्टिस नहीं होगी तो फिर आपको बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इसके लिए। टेंथ वाले तो काफी इस समय उनको टाइम मिल रहा है, जो अभी टेंथ में आए नाइन्थ से, कि वो ये काम कर सकें। थोड़ा सा हम डार्क कलर और लेंगे और साइड में लगाएंगे। देखिए यहाँ पे थोड़ा ऐसे कुछ आता है, उसका जड़ का हिस्सा थोड़ा सा पार्ट होता है ना फ्रेंड्स। थोड़ा सा ब्राउन मतलब बर्न सियना एंड येलो ओकर लेकर के जो इसके ऊपर का सूखा वाला पार्ट है उसके ऊपर भी हम थोड़ा सा वर्क कर ले। आई होप आपको अच्छे से सब दिख रहा है। थोड़ा सा क्रिम्सन का टच ले लें। अब हम बीच में जल्दी से डेप्थ लगा देंगे। हमने फिर वही प्रशियन ब्लू लिया है एंड क्रिम्सन रेड लिया है इसके बीच की डेप्थ के लिए, जहां से कलर चेंज होता है
आपको ब्रश में ज्यादा लग रहा होगा, बट वहां पे भी डार्क होता है। ये देखिए, एक्चुअली पर्पल कलर आता है बट नॉट एन आर्टिस्ट कलर। वो आपको जो केक वाले कलर्स मिलते हैं ना, टिक्की टाइप वाले, उस बॉक्स में मिलेगा या फिर स्टूडेंट्स वाटर कलर में मिलेगा। ये वो वाला शेड जो होता है ना चिल्ड्रन, वो हमें जरूरत पड़ती है ब्रिंजल बनाने के लिए या पेरिविंकल का फ्लावर बनाने के लिए, उस शेड की जरूरत पड़ती ही है। पर अदरवाइज तो ये पर्पल हम लोग इससे बना ही लेते हैं। इधर भी देखिए डार्क दिख रहा है। ये देखिए ये चीज देखिए कितनी डार्क दिख रही है आपको। देखिए यहाँ पे डार्क है, ये देखिए लाइंस आ रही हैं। हम यही बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको ये दिख जाए ऐसा। ओके चिल्ड्रन, लेट्स वर्क। सो फ्रेंड्स, देखा आपने जैसे ये अनियन किया था विद ऑल हाईलाइट एंड ऑल डेप्थ, आई हैव डन दिस ऑल्सो। सो यू ऑल्सो, दिस इज द सिमिलर सेम थिंग, द वे यू इट्स केप्ट इन फ्रंट ऑफ यू। जहां लाइट आ रही है वहां लाइट कलर लगा देना है, जहां डार्क है वहां पे डार्क लगा देना है। ओनली ध्यान ये रखना है, यू हैव टू मूव योर ब्रश इन अ कर्व्ड फॉर्म, सर्कुलर फॉर्म ऐसे, क्योंकि अगर आप इस पे स्ट्रेट चला देंगे अपने ब्रश को, ब्रश स्ट्रोक्स, तो वो 3D इफेक्ट नहीं आएगा, फिर वो फ्लैट हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अब हम इस पे टोमेटो बना लेंगे, फिर फाइनल डेप्थ बाद में देंगे। तो टोमेटो के लिए मैंने लिया है सबसे पहले थोड़ा सा ब्रश में येलो गैम्बुज वाला, गैम्बुज येलो, राइट, एंड थोड़ा सा स्कारलेट लेक, एंड देन आई एम गिविंग द थिक स्किन जो होता है मेन बॉडी ऑफ द टोमेटो फ्लेश, दिस पार्ट आई एम गिविंग। ओके, दिस इज लाइटर देन द सेंटर पार्ट, डोंट डिस्टर्ब दिस स्टिल लाइफ बिकॉज एंगल विल बी चेंज्ड। सबसे पहला स्टेप है कि आप ये लाइट सा एक वॉश राउंड में ऐसे, टोमेटो का जो भी शेप है थोड़ा ऑब्लॉन्ग सा था ऐसे देते हैं, ठीक है। फिर इसके सेंटर वाली भी, जो आपने पढ़ा होगा टोमेटो का कुछ वो हार्ट वार्ट शेप टाइप्स होता है ना अंदर से, समथिंग आई एम नॉट इनटू दैट डिटेल्स। ये देखिए ये ऐसे आया है और ये ऐसे आया है, सेमी सर्कल बन के बीच का लाइट है, और जैसे जैसे हम लोग आगे मूव करेंगे इसमें दिस किडनी शेप वाला पार्ट जो है ऐसा राउंड सा कुछ, उसमें तो वो डार्क होगा। इसमें ही हमको देखने हैं हमारे सीड्स को, ऐसे आप ब्रश से ही वो व्हाइट स्पेस छोड़ दीजिए थोड़ी सी, और उसके साइड साइड में आप कलर लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे ब्रश चेंज कर दिया है, ब्रश मैंने पतला वाला ले लिया है, और सीड्स की जगह को छोड़ के हम अंदर इसमें कलर भर रहे हैं। इस साइड भी डार्क होगा, थोड़ा सा स्कारलेट एंड क्रिम्जन, और इस साइड भी हमको सीड्स की जगह छोड़नी है।
नेचर भी क्या चीज है ना, गॉड ने कैसे बनाया होगा ये सब, इतना इंट्रिकेट। ही इज द बिगेस्ट आर्टिस्ट। लगता नहीं कभी सोच के कि कैसे सब कुछ बना दिया भगवान ने। हर चीज वर्क करती है, घटती है, बढ़ती है। हाँ, कच्चा है तो कलर दूसरा, पक्का है तो कलर दूसरा, राइट? गिव अ थॉट। फ्रेंड्स, मैंने बोला था उसके सीड्स को हल्का सा येलोइश लगाएंगे गैम्बोज ह्यू, और उसके साइड में एक टच देंगे हल्का सा ग्रीन का। इसके बाद आप देखिए कितना डार्क दिख रहा है आपके स्टिल लाइफ में जो टोमेटो रखा है। ये सीड्स और इसके बीच में बहुत डेप्थ है, पूरा अंदर ये सब पूरा डार्क दिख रहा है ये पार्ट। केवल ऑब्जर्वेशन की बात होती है, जस्ट ऑब्जर्व कहाँ लाइट है कहाँ डार्क है, और आप करते जाओ कि यहां पे भी थोड़ा थोड़ा सा डार्क लगा देंगे तो पूरा हाईलाइट होके आ जाएगा। देखिए टमाटर में यहां पे थोड़ा सा ग्रीनिश इफेक्ट होता है, कहीं में होता है कहीं में नहीं भी होता होगा, बट मेरे जो मैंने यहाँ पे रखा है उसमें है, तो मैंने ये डाल दिया है। अब ये टमाटर मुझे साइड से थोड़ा यहां से डेप्थ दिख रही है इसमें, नीचे वाली ये ऐसे देखिए डार्क लगा दिया मैंने, है ना। हो गया हमारा टमाटर ऑलमोस्ट रेडी। अब हम फाइनल डेप्थ लगाएंगे। फ्रेंड्स देखिए काफी कुछ फाइनल स्टेज में पहुंच गया है ये। जैसे हमने ये डेप्थ लगाई है, थोड़ा मैंने यहाँ पे क्रिम्जन में प्रूशन ब्लू मिलाया है, और एक कोट डेप्थ की कहीं कहीं पे और लगेगी, जैसे यहाँ पे या इसके बीच में बहुत डार्क है वो स्पेस। एक्चुअली इस अनियन की शैडो भी इस पे आ। चलिए फ्रेंड्स ये हो गया है मेरे हिसाब से तो बिल्कुल परफेक्ट बन के आ गया है। ये सारे बहुत ही नेचुरल लग रहे हैं। थोड़ा सा प्लेट में यहाँ पे एक पैटर्न है, उसको बहुत डिटेलिंग की जरूरत नहीं है, थोड़ा ग्रे एंड पिंक में है, तो ब्रश में लेकर के आप थोड़ा सा यहाँ पे फ्लोरल पैटर्न डाल दीजिए, अच्छा लगने लगेगा थोड़ा, है ना। यहाँ पे तो शेड आ रहा है, बहुत सारे शेड आ रहे हैं बिकॉज व्हाइट प्लेट है, कहीं ब्लू शेड आ रहा है, कहीं लाइट का शेड है, कहीं अनियन का शेड है, सब मिक्स कलर्स दिखाई दे रहे हैं हमको इसमें। बस ऑलमोस्ट फिनिशिंग पे है,
फिनिशिंग आपके ऊपर है और ये इतनी जल्दी तो नहीं हो सकती है फिनिशिंग, तो अभी आपको एक फाइनल प्रोडक्ट की पिक्चर डालूंगी कि कैसे आएगा फाइनल, राइट चिल्ड्रन? आप थोड़ा सा सबसे ब्रॉड सबसे 11 नंबर वाला ब्रश लेके हल्का सा प्लेट के नीचे भी शैडो डाल सकते हैं, क्योंकि प्लेट सामने रखी है। यस, एंड मर्ज इट विद द बैकग्राउंड। ये ऑप्शनल है, आप चाहें डालें चाहें तो ना डालें, डिपेंड कि अगर ये आपका नेचर में आ रहा है तो आपको डालने की कोई जरूरत नहीं है, केवल नेचर में आपको फोकस करना है आपके फ्रूट्स पे। बट अगर ये स्टिल लाइफ है तो यस यू हैव टू डू इट, बिकॉज उसमें जो भी चीजें हमारे सामने होंगी वो हमको बनानी है शैडो तक। दैट्स व्हाई आई एम गिविंग द शैडोज ऑफ एवरीथिंग। ये देखो ये इसकी शैडो भी आ रही है, ये जो इसका हैंडल है उसकी शैडो भी इधर तक आ रही है, ये देखो। ठीक, सो दैट्स ऑल माय फ्रेंड्स, दैट्स ऑल फॉर द डे। सो फ्रेंड्स, आई होप यू लाइक्ड माय डेमोंस्ट्रेशन। जैसे हमने बनाया स्टेप बाय स्टेप, आप भी बनाने की कोशिश करिए। अपने सामने जो कोई भी चीज आपके पास अवेलेबल है, गोभी है तो गोभी, कैप्सिकम, भिंडी, कुछ भी रखिए और बनाइए। ये देखिए हमारा फाइनल आउटपुट, आई होप यू लाइक इट। ओके, इफ यू लाइक इट देन प्लीज लाइक द वीडियो, सब्सक्राइब इट, कमेंट इट एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स। ओके, थैंक यू।